कई बार छींक की वजह से रीढ़ की हड्डी भी टूट जाती है। इस हड्डी को कैसे सही किया जाता है, आइए इस वीडियो में 3D एनिमेशन की मदद से देखते हैं। सबसे पहले इंसान को एनेस्थीसिया देके बेहोश कर दिया जाता है। फिर इंसान की पीठ के ऊपर कटर से कट लगाया जाता है। फिर इस कट को वाइडनर से बड़ा कर लिया जाता है। फिर जो हड्डी टूटने की वजह से इधर उधर हो गई थी उसे पिकर्स की मदद से सीधा कर लिया जाता है। फिर इस हड्डी के ऊपर मैनुअली डॉक्टर्स के द्वारा हाथों से बोन स्टिकिंग मेटल की प्लेट लगाई जाती है। इस मेटल प्लेट के अंदर 25 से ज्यादा होल होते हैं नट लगाने के लिए। फिर इस प्लेट को हड्डी के ऊपर रखने के बाद इस प्लेट के दोनों तरफ पिकर लगा दिए जाते हैं ताकि ये प्लेट हिले ना। फिर सर्जन्स एक हाईली स्पेशलाइज्ड ड्रिल की मदद से इस प्लेट के होल्स के अंदर एक एक करके छोटे छोटे नट लगाना शुरू कर देते हैं। फिर इस प्लेट के अंदर 25 से ज्यादा नट लगाने के बाद इंसान की पीठ की स्किन को बंद कर दिया जाता है और फिर इस प्रोसीजर के बाद इंसान की हड्डी इस तरीके से पूरी जिंदगी तक सही